السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ہمارا یہ درس گناہوں کی زندگی اور ذلت کا راستہ گناہوں کی زندگی ذلت کا راستہ ہے. آج ہمارا یہ چھٹا حصہ ہے. اللہ رب العزت ارشاد فرماتے ہیں وَسَوْفَ يُؤْتِ اللَّهُ الْمُؤْمِنِينَ أَجْرًا عَظِيمًا. آج ہمارا یہ درس جو ہے اس چیز کے بارے میں ہے کہ ایمان جو ہے وہ ہر قسم کی خیر کو جو ہے وہ لاتا ہے اور سبب ہے, بنیاد ہے اور اساس ہے. ہر قسم کی نعمت چاہے دنیا یا آخرت کی ہو, اس کی بنیاد اور اساس جو ہے وہ ایمان ہے. سب سے پہلے لفظ ایمان جو ہے یہ ثلاثی مزید فی, تو ثلاثی مجرد اگر ہم اس کو دیکھیں کہ امن یا امن ہو, امن یعنی بے خوف ہونا, اور آمن یؤمن ایمان یعنی اپنے آپ کو. ایک بندہ جب ایمان لاتا ہے تو اپنے آپ کو وہ بے خوف کر لیتا ہے اس چیز سے کہ میں نے جس ذات کے اوپر ایمان لایا ہوں, کتب پہ, آخرت پہ, تقدیر پہ, جی کتابوں پہ, فرشتوں پہ, انبیاء پہ, تو پھر دنیا اور آخرت جو میری ہے وہ اللہ تعالیٰ کے ہاتھ کے اندر ہے, اور میرا مستقبل اللہ تعالیٰ کے ہے, زندگی اور موت ساری چیزیں. بندہ پھر اپنے آپ کو بے خوف کر لیتا ہے کہ اب میرا مستقبل بھی اچھا ہے, میرا ماضی بھی اچھا, حال بھی اچھا, زندگی بھی بہتر, آخرت بھی بہتر. تو یہ لغوی طور پہ اپنے آپ کو بے خوف کرنا جب ایمان بندہ لاتا ہے تو ایک لغوی طور پہ, تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اپنے مستقبل کو بندہ محفوظ کر کے مطمئن ہو جاتا ہے, اپنے حال کو اور اپنی زندگی, دنیا اور آخرت کو, کہ میں ایک عبد ہوں اور خالق اور مالک جو ہے میرا معبود اور رازق اور خالق اور مالک, وہ سارا کچھ, اپنے ہر ایک چیز بے خوف ہو جاتا ہے اس چیز سے کہ اب کہ مجھے نقصان ہوگا تو میرا خالق ہے, میری تکلیف پریشانی ساری چیز. تو اگر اس کو مطلب اصطلاحی طور پر ایمان کو لیں تو اس کا مطلب وہی ہے, یعنی آمنت باللہ و ملائکتی و کتبی و رسولی. تو ایمان لانا نبوت اور رسالت اور ساری چیزوں پر. تو اگر اس کو ایک اور ناحیے سے ہم دیکھیں تو ایمان جذبے کا نام ہے اور عقیدہ ہے نام علم کا. جس طرح ہم نے کتب احادیث کے اندر پڑھا ہے کہ ایمان یزید و ینقص, بڑھتا ہے اور کام بھی ہوتا ہے, یعنی جذبہ ہے ایمان, ایک جذبہ ہے. تو وہ جذبہ جو ہے جب خیر کے کام انسان کرتا ہے اور اچھائی کے کام کرتا ہے اور اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت اور فرما برداری والے کام کرتا تو یزید, تو اس کا ایمان بڑھتا چلا جاتا ہے اور اس کے خیر اور بھلائی کے کام جو ہیں وہ بہتر ہوتے چلے جاتے, بڑھتے ایمان بڑھتا ہے. اور ایمان ہی یہ جذبہ جو ہے اس کو اٹھاتا ہے صبح بھی, شام بھی, دوپہر بھی, اور زندگی کے ہر سٹیپ پہ, تاکہ وہ اچھے کام کرے. ایمان ہی اس کو یہ سارے جذبہ جو ہے وہ سارے کام. جس طرح امام ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ ارشاد فرماتے ہیں جو غیرت جو ہے, جو حیا جو ہے, وہ انسانی دل کے لیے آگ کی مانند ہے. جس طرح آگ کے اندر جو ہے سونے کو ڈالا جائے تو پھر ہر ایک چیز قسم کی جو نقائص اور غلط چیزیں ہیں وہ ہٹ جاتی ہیں. اسی طرح غیرت جو ہے, حیا, یعنی آپ اس کو یہ کہہ لیں کہ اگر ایک مسلمان اس میں کوٹ کوٹ کی چیز بھری ہوتی ہے تو ایمان, تو اس کے نزدیک گمراہی, گناہ اور اس قسم کی چیزیں, وہ چیز غیرت جو ہے وہ آنے نہیں دیتی, سیدھے راستے پر رکھتی. تو ایمان ایک جذبہ اٹھاتا ہے انسان کو, مسلمان کو. اور عقیدہ نام ہے علم کا. جب علم, جس طرح ہم کہتے ہیں کہ ہمارا عقیدہ ٹھیک ہے, بہت سارے
लोग जो है मुसलमान भी कहते हैं हमारा अकीदा जो है वो सही। सही होने का मतलब ये है कि आपके पास उसका इल्म कितना है, ये नहीं कि आप मंसूब किस चीज़ से हैं, किस ग्रुप से मंसूब है, मसला ये नहीं है। मसला ये है कि अकीदा अगर दुरुस्त है तो इल्म उसका होना चाहिए, ठीक है, इल्म होना चाहिए। उसको कहते हैं अकीदा, अकीदा इल्म से वाबस्ता है और ईमान जज्बे से, तो ये दोनों चीज़ें लाजम मलजूम हैं। जिस तरह अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं वल्असर इन्नल इंसान लफी खुस्र इल्ला लज़ीन आमनू व अमिलुस सालिहात। तो आज हम देखते हैं कि ईमान जो है वो हर एक चीज़ दुनिया और आखरत की नेमतों को खींच कर लाता है। ईमान बुनियाद और असास है। अल्लाह रब्बुल इज्जत इरशाद फरमाते हैं वसौफा युतिल्लाहुल मुमिनीना अजरन अज़ीमा, जो ईमान लाने वाले लोग होते हैं अल्लाह ताला उनको क्या देगा, अजर अज़ीम। एक और आयत इन्नल्लाहा युदाफ़िउ अनिल्लज़ीना आमनू, वो लोग जो ईमान लाए अल्लाह ताला उनकी हिफाजत करता है, अल्लाह ताला उनका दिफा करता है। अब ये ईमान की बुनियाद पे है, क्योंकि अल्लाह ताला के जो लश्कर हैं वो तो बहुत वसी हैं। अल्लाह ताला ने फरिश्तों के सपोर्ट जो है वो काम किए हुए हैं, यानी बारिश का बरसाना, फसलें और ये सारी जो चीज़ें हैं ये फरिश्तों के ज़िम्मे जो अल्लाह ताला के सपुर्द किए हुए काम हैं, अल्लाह ताला की इजाज़त के बगैर जो है कोई काम करते नहीं। तो इन्नल्लाह युदाफ़िउ अनिल्लज़ीना आमनू, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त दिफा करता है किसका, अल्लज़ीना आमनू, जो ईमान लाए। मतलब कलमा पढ़ के छोड़ दिया नहीं, ईमान जो है उनको पता होना चाहिए कि ईमान क्या है, आमिना यमनू क्या है, आमना युमिनू क्या है, और फिर उसकी सारी जो तफसील तौहीद का तकाजा क्या है, नबुवत का तकाजा क्या है, रिसालत का तकाजा क्या है, एक मुसलमान होने का तकाजा क्या है, ज़िंदगी गुजारने का तकाजा क्या है, यानी एक मुस्लिम होने के नाते मुसलमान की जिम्मेदारी इनफराई इनफरादी इज्तिमाई खुशी गमी और हर एक मैदान में मुसलमान की जिम्मेदारी क्या है। तो ईमान जो है बंदे को, एक मुसलमान को जो है वो बैठने नहीं देता है, ठीक है, वो खैर की तरफ उसको लगाता है। तो जो मोमिन है, जिसने जो ईमान लाया अल्लाह पर, रसूल पर, उस किताबों और अंबिया और फरिश्तों और दोज़ख और जन्नत और तकदीर पर, तो ऐसे इंसान और मुसलमान अपने मुस्तकबिल को महफूज कर लेते हैं, उनको किसी किस्म का कोई खौफ नहीं। अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं जो लोग ईमान लें, ठीक है, और नेक आमाल किए, तो वो मुसलमान ना उनको मुस्तकबिल का खौफ है, नमाजी का गम होता है। तो अल्लाह ताला कहने का दिवा करता है युदाफ़िउ अनिल्लज़ीना आमनू। दूसरी आयत में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इरशाद फरमाते हैं अल्लज़ीना यहमिलूना अल-अर्श व मन हौलहु युसब्बिहूना बिहम्दि रब्बिहिम व युमिनूना बिही व यस्तग़फिरूना लिल्लज़ीना आमनू। यानी फरिश्ते वो सारा काम तस्बीह भी करते हैं अल्लाह ताला के अहकाम की बजाय, और ये सारे काम, लेकिन एक काम उनका ये भी है कि वयस्तग़फिरूना लिल्लज़ीना आमनू, ये फरिश्ते जो हैं उन लोगों के लिए मग़फ़रत की दुआ करते हैं जो ईमान लाए। ईमान का मतलब सिर्फ ये नहीं है कि बंदा जो है कलमा पढ़ ले मोमिन बन गया, नहीं, उसके दिल को पता हो, उसके दिमाग को पता हो, उसकी ज़िंदगी को पता हो, उसके लैलो नहार को पता हो, उसके शब रोज़ की ज़िंदगी को पता हो, उसके बीवी बच्चों को पता हो, उसकी औलाद नस्ल को पता हो कि ये मुसलमान और मोमिन है, इसका किरदार, इसकी सीरत, इसकी ज़िंदगी जो है वो मुसलमानों वाली और मोमिनों वाली, और उसका यानी सुबह शाम और लैलो नहार और उसकी ज़िंदगी बताए कि ये बंदा मुसलमान है, उसके अखलाक बताएँ, उसके औसाफ़ बताएँ, और उसके तरीके ज़िंदगी बताए, उसके असूल तिजारत बताए, उसके काम करने का तरीका, उठने बैठने और मामलात और दोस्त अहबाब के, वो हर एक यानी ज़िंदगी के मैदान में लोगों को पता चले कि बता मुसलमान, ईमान तो ये। तो वो यस्तग़फिरूना लिल्लज़ीना आमनू, यानी फरिश्ते जो हैं उन लोगों के लिए मग़फ़रत की दुआ करते हैं, किन लोगों के लिए, जो ईमान लाए। अच्छा, उसके बाद अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इरशाद फरमाते हैं अल्लाह वलीयुल्लज़ीना आमनू, अल्लाह उनका दोस्त है, किन का, जो ईमान लाए, यानी अल्लाह पर, रसूल पर, और ये सारे जो ईमानियात हैं उनके ऊपर जो ईमान लाया, अल्लाह उनका दोस्त है। अब ईमान का मतलब ये नहीं, जिस तरह मैं आपको एक बताऊँ, जिस तरह उलमा इरशाद फरमाते हैं, या एक जुमला है
कि अल ईमानो लैसा बित्तमन्नी वला बित्तहल्ली, अल ईमानो लैसा बित्तहल्ली वला बित्तमन्नी, बेहतरीन जुमला है, या मेरे ख्याल में हदीस है, मुझे कन्फर्म नहीं, कि अल ईमानो लैसा बित्तहल्ली, ईमान का मतलब तहली कहते हैं यानी जेवरात को पहनना, और जेवरात यानी जिस तरह औरत जो है जिबैश और आरैश और तजहीन जो है वो आरैश खूबसूरती जो है वो जेवरों के साथ अपनाती है, तो अल ईमानु लैसा बित्तहल्ली यानी मतलब ये कि जहरी जो खदोखाल है इन मुसलमान का, जहरी जो लिबास और जहरी जो चीज़ें हैं उनको अच्छा और बेहतर बना पेंट कर लेना, ये ईमान नहीं है। वो लैसा बित्तमन्नी और ख्वाहिशात का नाम भी ईमान नहीं है, मतलब एक एक इंसान का मैंने कलमा पढ़ लिया और फिर मैं जो है फलां ग्रुप से ताल्लुक़ और फिर मैं आप मुसलमान और मोमिन, उसके सीरत किरदार ईमानियात उनके तौहीद के तकाजे, नबूवत के तकाजे, रिसालत के तकाजे और इज्तिमाई इनफरादी जिम्मेदारी कुछ भी किसी चीज़ का कोई पता नहीं है, फिर क्या मोमिन है? तो आप तो अल ईमान लैसा बित्तहल्ली वला बित्तमन्नी, ना ज़हरी ज़िबाइश आरैश का नाम ईमान है और ना ख्वाहिशात का नाम ईमान है कि हमारे बोल देने से वो सारी चीज़ें हम कहेंगे हम जन्नत के अंदर चले जाएँ। वलाकिन मा वक़रा फिल क़ल्ब, ईमान ये है कि दिल बोले, दिल तस्दीक करे, दिल के अंदर जो चीज़ पेवस्त हो गई है उससे पता चले कि बंदा मोमिन। तो ईमान का नाम तहल्ली भी नहीं तमन्नी भी नहीं, वलाकिन मा वक़रा फिल क़ल्ब, ये है कि उसकी दिली जिंदगी, अंदरूनी जिंदगी वो सारी की सारी वहाँ जो हकीकत है ईमान की वो पैवस्त हो और फिर आज़ा और जवारे जो हैं उनकी तस्दीक करते हैं, यानी फिर वो अल्लाह ताला के अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तिबा के अंदर और फिर इस्लाम की वो पैरवी करता है, खैर के कामों के अंदर आगे बढ़ता है, इसका नाम ईमान। आगे अल्लाह रब्बुल इज्जत इरशाद फरमाते हैं कि इज़ युही रब्बुका इलल मलाइका, अल्लाह ताला मलाइका की तरफ वही करते हैं, अन्नी मअकुम फसब्बितुल लदीना आमनु, फरिश्ते जो हैं उन लोगों को साबित कदम रखने का सबब जरिया बनते हैं जो ईमान लाए। अब ये अल्लाह ताला के लश्कर हैं, यानी अल्लाह ताला की मदद और नुसरत जो है वो उन लोगों के साथ है जो मोमिन, जो ईमान लाए, और ईमान का मतलब समझना चाहिए, ईमान का मतलब पहले समझना चाहिए, यानी अल्लाह ताला दोस्त भी उनका, अल्लाह ताला की मदद भी उनके साथ, अल्लाह ताला दिफा भी उनका करता है और दुनिया आखिरत की नेमतें भी किनको मिलती हैं, अल्लाह देना आमन। और फिर ईमान क्या है? सिर्फ कलमा पढ़ लेने का नाम ईमान नहीं है, उनके सारे तकादे मुसलमान देखे। आगे अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं, वलिल्लाहिल इज्जत वल रसूलि वल मुमिनीन वलाकिन्नल मुनाफिकीन ला यअलमून। और फिर इज्जतें जो है अल्लाह ताला देता है दुनिया आखिरत के अंदर, वो भी किसको? मुसलमान को, ईमान लाने वाला। व अन्नल्लाह मअल मुमिनीन, और अल्लाह रब्बुल इज्जत मोमिनों के साथ है। जब ऐसा मसला है मुसलमान भी और मोमिन भी और सारा कुछ, तो फिर क्यों परेशानी और मसाइल और सारी चीज़ें? इसका मतलब ये है कि हमारा ईमान और इस्लाम और दीन जो है वो हो ज़ाहरी है, वो हो अमली नहीं है, प्रैक्टिकली नहीं है। हमारा अमल जो है वो तहल्ली वाला है और तमन्नी वाला है, यानी ज़ाहरी ज़बाइश और आरइश और तज़हीन और इस किस्म की खूबसूरती जो है वो सारी चीज़ें हैं, लेकिन अमली और प्रैक्टिकल, चाहे मामलात में, चाहे अखलाक में, चाहे सीरत में, चाहे तिजारत में, ज़िंदगी के हर हर फील्ड के अंदर हमें इस्लाम और दीन अपनी ज़िंदगी में नज़र नहीं आता। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इरशाद फरमाते हैं, यरफ़ुल्लाहु अल्लज़ीना आमनु मिनकुम वल्लज़ीना ऊतुल इल्म दरजात। एक और आयत में अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं, इन्नल लदीना आमनु व अमिलुस सालिहात सयजअलु लहुमुर रहमानु वुद्दा, कि अल्लाह ताला की मोहब्बत जो है मोमिनीन के लिए, और फिर वो मोहब्बत अल्लाह रब्बुल इज्जत फरिश्तों के दिलों में डाल दे, फिर वो मोहब्बत जो है वो ज़मीन के हर इंसान के दिल के अंदर उस मोमिन के लिए डाल दे जाते हैं। लेकिन मोमिन हो, ईमान हो, उनके तकाज़ों को पता हो, और फिर ज़िंदगी 24 घंटे की जो है पूरा लहर नहर पता हो ये बंदा मुसलमान और मोमिन है, उसकी ज़ुबान उसके दिल की तस्दीक करते हो, और दिल के अंदर जो है वो पूरी का पूरा एक मा वक़रा फिल क़ल्ब, वो सारी चीज़ें। फमन आमना व असलहा, अब वह सुने, फमन आमना व असलहा फला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इरशाद फरमाते हैं, जो ईमान लाए और इसलाह की, अब यहाँ असलहा सुलह जो स्वाद लाम हा का लफ्ज़ है, ये बड़ी काबिल गौर लफ्ज़ है, तो
फला खौफ़ अलैहिम वला हुम याज़नून, उन पर कोई खौफ भी नहीं और वो गमगीन भी नहीं होंगे। और दो ये दोनों लफ्ज़ आप देखें, खौफ और हुज़्न, खौफ हमेशा इंसान को मुस्तकबिल का होता है। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इरशाद फरमाते हैं, जो ईमान ले तकाज़ों को पूरा करते हैं, मुस्तकबिल को, मुस्तकबिल से उनको डरने की ज़रूरत, क्यों? क्योंकि अल्लाह ताला उनका दिफा करने वाला, अल्लाह ताला उनकी मदद उनके साथ, अल्लाह ताला उनका वली और दोस्त, और दुनिया आखिरत की नेमतें और अल्लाह ताला के सारे लश्कर उनके साथ अगर मोमिन है, तकाज़ों को पूरा करता है। यह जुनून गम हमेशा इंसान को माजी का होता है। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इरशाद, उनके सारे गुनाह जब वो तौबा करते हैं, इस्तग़फ़ार करते हैं, नेकियों में बढ़ते हैं, खैर में बढ़ते हैं, सारा काम करते हैं, फिर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उनके गुनाहों को माफ़ कर देते हैं। तो गम माजी का भी कोई गम नहीं, मुस्तकबिल का खौफ भी मुसलमान और मोमिन को नहीं करना चाहिए, क्योंकि मुस्तकबिल है ही मुसलमान का, मुस्तकबिल है ही मुसलमान का। क्यों? जब एक मुसलमान बाकिरदार और बाअमल जो है वो फौत होता है, तो आखिरत तो जो मुसलमान की है, मोमिन की है, काफिर की, काफिर का मुस्तकबिल किधर है? मरने के बाद उसको क्या होगा? ये तो मुस्तकबिल है ना। तो हम कहते हैं कि मुस्तकबिल तो मुसलमान का है, मुस्तकबिल मुसलमान का है, मोमिन का है, काफिर का मुस्तकबिल कोई नहीं। मरने के बाद क्या होगा? उसका सीधा रास्ता वही है जहन्नम का। मुस्तकबिल जो है मुसलमान का है, लेकिन अगर वो तकाज़ों को पूरा करता। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इरशाद फरमाते हैं, कुल हुवा लिल्लज़ीना आमनू हुदा व शिफा वल्लज़ीना ला युमिनूना फी आदानिहिम फक्रा। तो अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं, जो मुसलमान हैं, मोमिन हैं, कुरान और वही जो है उनके लिए क्या है? हिदायत भी है, नूर भी है, शिफा भी है कुरान उनके लिए। लेकिन जो ईमान नहीं लाते, उनके कानों के अंदर फक्र है ऐसे, यानी आप समझें ऐसा एक ढक्कन आप समझ लें, या फिर ऐसी रुकावट है कि हक की आवाज़ वहाँ जा ही नहीं सकती है। तो ये सारी नेमतें और रहमतें और अल्लाह ताला की मदद और नुसरत और फरिश्तों का साबित कदम रखना और सारी ये चीज़ें उस वक़्त हैं जब मुसलमान ईमान के तकाज़ों को समझे, तौहीद के तकाज़ों को समझे, नबूवत और रिसालत और इनफरादी और इज्तिमाई ज़िम्मेदारियों को समझे और फिर उनको अदा करने की कोशिश करे, फिर अल्लाह ताला की मदद उनके साथ है। अल्लाह ताला हम सब मुसलमानों को अमल करने की तौफीक अता फरमाए।